डांगरवाड़ा शमशाबाद जिला विदिशा लगातार हो रही तेज बारिश के चलते डांगरवाड़ा गांव में सोनू धाकड़ पिता पोप सिंह धाकड़ का कच्चा मकान कबीलों सहित भरभरा कर गिर गया। मकान गिरने से परिवार को काफी नुकसान हुआ है। बताया जा रहा है कि लगातार बारिश के कारण मकान की कच्ची दीवारें कमजोर हो गई थी। इसी के चलते मकान अचानक कबीलों सहित गिर गया। गनीमत रही कि हादसे के समय कोई व्यक्ति मकान के अंदर नहीं था, जिससे जनहानि होने से बच गई। पीड़ित परिवार ने प्रशासन से मकान के नुकसान का सर्वे कराकर उचित आर्थिक सहायता दिलाने की मांग की है। ग्रामीणों का कहना है कि लगातार बारिश के चलते क्षेत्र में कई कच्चे और जर्जर मकानों पर खतरा मंडरा रहा है। खिलान सिंह धाकड़ की रिपोर्ट।